ਜਿਹੜੇ ਵੀ ਸਟੂਡੈਂਟਸ ਯੂਰਪ ਜਾਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹੈ ਫੋਰ ਦ ਐਜੂਕੇਸ਼ਨ ਪਰਪਸ, ਮੈਂ ਉਹਨਾਂ ਲਈ ਇੱਕ ਇੰਪੋਰਟੈਂਟ ਅਨਾਊਂਸਮੈਂਟ ਕਰਾਂਗਾ ਐਟ ਦ ਐਂਡ ਆਫ ਦ ਵੀਡੀਓ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ ਅਤੇ ਰਾਮ ਰਾਮ, ਸਵਾਗਤ ਹੈ ਸਾਰਿਆਂ ਦਾ ਮੇਰੇ ਚੈਨਲ 'ਤੇ। ਹੁਣ ਗੱਲ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦੀ। ਲੈਂਗੁਏਜ ਬੈਰੀਅਰ ਸਭ ਤੋਂ ਜ਼ਿਆਦਾ ਇੱਥੇ। ਤੁਹਾਨੂੰ ਕੋਈ ਵੀ ਸਾਈਨ ਬੋਰਡ ਪੜ੍ਹਨਾ ਜਾਂ ਕਿਸੇ ਨਾਲ ਹੈਲੋ ਹਾਏ ਵੀ ਕਰਨੀ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹੋ ਹੀ ਰਿਕਮੈਂਡ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਬੇਸਿਕ ਲੈਵਲ ਦੀ ਜਰਮਨ ਜ਼ਰੂਰ ਸਿੱਖ ਕੇ ਆਓ। ਲਾਈਕ ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਾਊਂਟਿੰਗ ਆਉਣੀ ਚਾਹੀਦੀ ਹੈ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਸਟੋਰ ਵਿੱਚ ਬਿੱਲ ਦੇਣਾ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਜਰਮਨ 'ਚ ਕੁਛ ਤੁਹਾਨੂੰ ਬਿੱਲ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਤੁਹਾਡਾ ਇੰਨਾ ਬਿੱਲ ਹੈ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਉਹ ਪਤਾ ਲੱਗ ਸਕੇ। ਜਿਹੜੇ ਯੰਗ ਲੋਕ ਨੇ ਉਹ ਇੰਗਲਿਸ਼ ਸਮਝ ਅਤੇ ਬੋਲ ਲੈਂਦੇ ਆ, ਬਟ ਜਿਹੜੇ ਓਲਡਰ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਮਝਣ 'ਚ ਅਤੇ ਬੋਲਣ 'ਚ ਦਿੱਕਤ ਹੁੰਦੀ ਹੈ, ਕਈਆਂ ਨੂੰ ਬਿਲਕੁਲ ਵੀ ਨਹੀਂ ਆਉਂਦੀ ਅਤੇ ਜ਼ਿਆਦਾਤਰ ਜਰਮਨ ਹੀ ਬੋਲਦੇ ਆ। ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੋਈ ਵੀ ਬੋਰਡ ਪੜ੍ਹਨਾ ਤੁਸੀਂ ਨੂੰ ਜਰਮਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਹੋਇਆ ਮਿਲੇਗਾ, ਅਤੇ ਥੋੜ੍ਹਾ ਬਹੁਤ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪੜ੍ਹਨਾ ਆਉਣਾ ਚਾਹੀਦਾ ਕੀ ਲਿਖਿਆ। ਹਰ ਇੱਕ ਮੈਟਰੋ ਸਟੇਸ਼ਨ ਜਾਂ ਫਿਰ ਬੱਸ ਸਟੇਸ਼ਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਵੀ ਸਾਰਾ ਕੁਝ ਜਰਮਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਵਿੱਚ ਹੀ ਲਿਖਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲੇਗਾ। ਅਤੇ ਬੇਸਿਕ ਜਰਮਨ ਲੈਂਗੁਏਜ ਦਾ ਜ਼ਰੂਰ ਇੰਡੀਆ ਤੋਂ ਕਰਕੇ ਆਓ ਤਾਂ ਕਿ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇੱਥੇ ਆ ਕੇ ਦਿੱਕਤ ਨਾ ਆ ਸਕੇ। ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਜਰਮਨ A1 ਸਰਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਕਰਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋ ਤਾਂ ਉਹ ਸਭ ਤੋਂ ਬੈਟਰ ਚੀਜ਼ ਹੈ। ਜਰਮਨ A1 ਸਰਟੀਫਿਕੇਸ਼ਨ ਵਿੱਚ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਬੇਸਿਕਸ ਕਵਰ ਹੋ ਜਾਣਗੇ ਕਿ ਤੁਸੀਂ ਹੈਲੋ ਹਾਏ ਜਾਂ ਫਿਰ ਸਾਈਨ ਬੋਰਡ ਕਿੱਦਾਂ ਪੜ੍ਹਨੇ। ਅਤੇ ਇਹ ਹੈ ਇੱਥੋਂ ਦਾ ਗਰੋਸਰੀ ਸਟੋਰ, ਅਤੇ ਆਓ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੈ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਅੰਦਰ ਅਤੇ ਦੇਖਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਆਈਟਮਸ ਅਤੇ ਕੀ ਆਪਸ਼ਨਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਹੈ। ਹਰ ਇੱਕ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਫਰੂਟ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਹਰ ਇੱਕ ਆਪਸ਼ਨ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ ਤੁਹਾਨੂੰ। ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੇ ਐਪਲ, ਬਨਾਨਾਸ ਥੋੜ੍ਹੇ ਕੱਚੇ ਮਿਲਦੇ ਆ ਬਟ ਇੱਕ ਅੱਧੇ ਦਿਨ ਬਾਅਦ ਫਰੈਸ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੇ ਆ, ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ ਫਰੂਟ ਤੁਹਾਨੂੰ ਹਰ ਇੱਕ ਸਟੋਰ 'ਚ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਸਟ੍ਰੋਬੈਰੀ ਦੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਵਧੀਆ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦਾ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਪੈਕਿੰਗ ਹੈ ਅਤੇ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰੈਸ਼ ਲੱਗ ਰਹੀ ਹੈ ਫਰੂਟ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ। ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਵੈਜੀਟੇਬਲਸ ਨੇ, ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਵੈਜੀਟੇਬਲਸ ਦੀ ਕਿੰਨੀ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਸ਼ਨਸ ਹੈ। ਮਸ਼ਰੂਮ ਦੀ ਗੱਲ ਕਰ ਲਈਏ ਤਾਂ ਇੱਥੇ 2 ਯੂਰੋ ਦੇ ਲਗਭਗ ਹੈ। ਉਹ ਵੀ ਅਲੱਗ ਅਲੱਗ ਵਰਾਇਟੀਜ਼ ਦੀ ਮਸ਼ਰੂਮ ਹੈ, ਕਈਆਂ ਦਾ ਰੇਟ ਘੱਟ ਵੀ ਹੋਏਗਾ, ਕਈਆਂ ਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ ਵੀ ਹੈ। ਬਰੋਕਲੀ ਦੇਖੋ ਕਿੰਨੀ ਵਧੀਆ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦੀ ਹੈ, ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਕੁਆਲਿਟੀ ਦੀ ਬਰੋਕਲੀ ਹੈ, ਦੇਖੋ ਬਿਲਕੁਲ ਫਰੈਸ਼। ਵੈਜੀਟੇਬਲ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਜੇ ਤੁਸੀਂ ਨੋਨ ਵੈਜੀਟੇਰੀਅਨ ਹੋ ਤਾਂ ਐਗਸ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਤੁਹਾਨੂੰ ਵਰਾਇਟੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਉਹ ਵੀ ਜੈਨੂਇਨ ਰੇਟਸ ਨੇ। ਐਗਰੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਲਗਭਗ 2 ਯੂਰੋ ਦੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਟ੍ਰੇ ਮਿਲ ਜਾਏਗੀ, ਛੋਟੀ ਵੱਡੀ ਟ੍ਰੇ ਵੀ ਹੈ ਅਤੇ ਛੋਟੀ ਟ੍ਰੇਸ ਵੀ ਨੇ। ਦੇਸੀ ਐਗਸ ਜਿਵੇਂ ਆਪਾਂ ਇੰਡੀਆ 'ਚ ਪ੍ਰੈਫਰ ਕਰਦੇ ਹਾਂ, ਅਤੇ ਇਹ ਦੇਸੀ ਐਗ ਹੈ ਅਤੇ ਤੁਸੀਂ ਦੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਲਰ ਇਹਦਾ ਅਤੇ ਕੁਆਲਿਟੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ ਐਗ ਦੀ, ਅਤੇ ਵਾਈਟ ਐਗ ਵੀ ਨੇ, ਦੇਖੋ ਵਾਈਟ ਐਗ ਦੀ ਵੀ ਕੁਆਲਿਟੀ ਬਹੁਤ ਵਧੀਆ। ਰੈਡੀਮੇਡ ਪੀਜ਼ਾ ਦੀ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਆਪਸ਼ਨਸ ਅਵੇਲੇਬਲ ਰਹਿੰਦੀ ਹੈ, ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਰੈਡੀਮੇਡ ਪੀਜ਼ਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਓ, 6 ਮਿੰਟ ਲੱਗਦੇ ਆ ਇਹਨੂੰ ਬੇਕ ਕਰਨ 'ਚ, ਅਤੇ ਪ੍ਰੋਪਰ ਇਹਨੂੰ ਬੇਕ ਕਰਕੇ ਅਤੇ ਵਧੀਆ ਟੇਸਟ ਰਹਿੰਦਾ ਇਹਨਾਂ ਦਾ। ਆਹ ਸਾਰੀ ਚਿਕਨਸ ਦੀ ਆਪਸ਼ਨ ਹੈ, ਫਰੋਜ਼ਨ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ, ਫਰੈਸ਼ ਵੀ ਮਿਲ ਜਾਏਗਾ। ਦੇਖੋ ਤੁਸੀਂ ਬਾਰਬੀਕਿਊ ਬਣਾਉਣਾ ਉਹਦੇ ਲਈ ਵੀ ਬਹੁਤ ਆਪਸ਼ਨ ਨੇ। ਇਹ ਚਿਪਸ ਨੇ, ਇਹ ਸਾਰੀ ਵਰਾਇਟੀ ਕੇਕਸ ਅਤੇ ਪੇਸਟਰੀਜ਼ ਵਗੈਰਾ ਦੀ ਹੈ।
इस तो बाद ब्रैड बड़ा ही इंपोर्टेंट रोल प्ले करती है क्योंकि सारे असी वर्क करते हैं तो टाइम भी घट हों रोटी वगैरह बनाने का। ज़्यादातर लोग ब्रैड्स वगैरह मॉर्निंग ब्रेकफास्ट में ऑफिस जाने जल्दी में ब्रैड्स वगैरह ही असं सारे जने ज़्यादातर खाने तो ब्रैड्स की भी काफ़ी वधिया वरायटी होंगी है। सैंडविच वाली ब्रैड है एक तो सारा कॉस्मेटिक का समान है। जो भी इंडिया में तुम्हें डव निविया या पा वगैरह की होर ऑप्शन मिलती हैं तो सारी तुम इतने मिल जाएगी। कॉस्मेटिक की बहुत ज़्यादा होर भी ब्रांड तुम्हें मिलेंगे जेडे कि तुम इंडिया से नहीं मिलते। काफ़ी वैरायटीज है इतने तो यह सारा वाइन तो विस्की का काउंटर है। तुम हर एक तरह की वाइन रैड वाइन विस्की बीयर तुम सारा कुछ मिल जाएगा इतने सारा कुछ नॉर्मल स्टोर से मिलता है। ये सारी बीयर्स ने ये सारी बीयर की ऑप्शन है। बर्लिन किंडल इतने बहुत चलती है तो रेट भी इतने बहुत ज़्यादा घट है बीयर्स का। देखो बीयर्स ही बीयर्स ने जिस तक नज़र जाती है बहुत ज़्यादा वैरायटी है बीयर्स की। ये सारे जूसेस ने जूस के बहुत ज़्यादा फ्लेवर अवेलेबल है हर एक तरह का फ्लेवर तुम्हें मिल जाएगा इतने जूस का। ये है अपना साडा मिल्क दूध कह दें इतने मिल्च कहते इधर तुम बॉक्सिस मिलेगा डब्बिया मिलेगा। वो देखो 1.8% फैट है। अलग अलग वैरायटीज़ ने बच्चों वास्ते जिमें लैना तो वध फैट का भी अवेले ऑप्शन अवेलेबल होंगे। अभी देखो फ्लेवर्ड मिल्क है सारे तुम ऑप्शन मिल जाएंगे जिमें चॉकलेट फ्लेवर है। वनीला स्ट्रॉबेरी डेयरी प्रोडक्ट्स की बहुत ज़्यादा इतने वैरायटीज़ है। इंडिया में बकरी का दुध देखो कितना महंगा मिलता है तो इतने रेट देखो तकरीबन इंडिया का बन गया कोई 250 रुपए के लगभग तुम लीटर मिल जाएगा इतने। सारा सानू नॉन वेज मिल जाएगा सलामी मिल जाएगा बीफ चिकन मटन हर एक चीज़ सानू मिल जाएगी। नॉन वेजिटेरियन बंदे की मौज है। इतने सानू बहुत ज़्यादा वैरायटी का योगर्ट मिल जाएगा। देखो जिवें इंडिया में आप दही कह दें तो हर एक तरह की वैरायटी मिल जाएगी तुम्हें फ्लेवर्स मिल जाएंगे इस कई तरह ने।
देखो स्ट्रॉबेरी फ्लेवर मिल जाएगा थानू, ऑरेंज फ्लेवर मिल जाएगा, फ्लेवर योगर्ट है सारा। देखो थानू इतने दालां भी मिल जाएगी पर 100 ग्राम का रेट लिखा है। देखो सारी दालां ड्राई फ्रूट्स तुसी जिन्नी क्वांटिटी चु बाय करना चाहते हो वो कर सकते हो। तो आ रेट देखो ये अखरोट है, अखरोट का रेट है 100 ग्राम का। अज की ग्रोसरी जो मैं बाय की है वो है बनानास, 3 to 5 बनाना और एक जूस की बोतल, एक ब्रेड, एक जैम, एक पाइनएप्पल और एक चॉकलेट। तो इन सब का मैनू जो कॉस्ट पे है वो है लगभग अराउंड 10 यूरो। तुसी बिल देख सकते हो कि 10 यूरो के लगभग है। इन्नी ग्रोसरी नू जे असी INR च कन्वर्ट करना होए टोटल तो यह लगभग बनया 850 इंडियन रुपीज़ INR। तो आई थिंक कि ज़्यादा कॉस्टली नहीं है, मतलब काफ़ी चीज़ा जो आ गई, थोड़ा पाइनएप्पल का कॉस्ट ज़्यादा है और इन्हों चीज़ों का ज़्यादा कॉस्ट नहीं है, जो बिल से देख सकते हैं। जिहड़ा अनानास है वो मैनू ज़्यादा कॉस्टली पे है, लगभग 3.5 यूरो के करीब पे है। बाकी चीज़ों का कॉस्ट इन्ना ज़्यादा नहीं है। तो ठीक है, ग्रोसरी ज़्यादा इतने कॉस्टली नहीं है, खाण पीन की चीज़ा की तुम कोई इतने कमी नहीं मिलेगी। तो हूँ गल करते हैं इंपोर्टेंट अनाउंसमेंट की, जी कि मैं वीडियो के स्टार्टिंग में किया कि मैं कर ला। जिहड़े भी स्टूडेंट्स इस वेले यूरोप जाना चाहते हैं एजुकेशन लिए, तो उन्होंने हूँ ओपरचुनिटी बड़ी वधिया है कि स्विट्जरलैंड ने इस वेले स्टूडेंट वीज़ा ओपन किया है। तो स्विट्जरलैंड का सक्सैस रेट भी इस वेले बहुत ज़्यादा जा रहा है, तो तुम स्टूडेंट वीज़ा अपलाई कर सकते हो स्विट्जरलैंड का। स्विट्जरलैंड के है कि तुम 6 मंथ काम करना, तो 6 मंथ तुम स्टडी करना, तो जो 6 मंथ तुम काम करना तो वो लिविंग कोस्ट तो एवरीथिंग फूड वगैरह एवरीथिंग स्टडी एजुकेशन के कोस्ट के इंक्लूडिड होगा। तो जो भी यूरोप आना चाहते हैं उनके लिए गोल्डन ओपरचुनिटी है। तो होर भी अपडेट्स मैं नवे तुम्हें दिता रहा। अगर तुम स्विट्जरलैंड स्टडी परपज से जाना चाहते हो तो उत्थे जाने तुम इंट्रस्टिड हो तो तुम चाहते हो कि मैं ये डिटेल एक वीडियो बनावा तो मैं कमेंट बॉक्स से जरूर राइट कर देना ताकि मैं ये पूरी डिटेल तुम्हें वीडियो बना पाव ताकि थोड़ी हेल्प हो सके। तो सबसक्राइब तो लाइक का बटन जरूर प्रेस कर दियो, वीडियो जरूर लाइक करो जो तुम्हें वधिया लगी, तो कुछ अनाउंसमेंट चाहते हो तो वह भी जरूर लिख दियो। मिलते हैं नैक्सट वीडियो में।